الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم صدق الله العظيم. میرے انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بھائیوں دوستوں اور بزرگوں، اسلامی مہینوں میں شعبان کا جو مہینہ ہے یہ آٹھواں مہینہ کہلاتا ہے، اس کے بعد رمضان المبارک کا مہینہ ہوتا ہے اور اس کے بعد شوال اور پھر ذیقعدہ اور ذی‌الحجہ۔ یہ مہینہ اس اعتبار سے بڑا ہی بابرکت اور باسعادت مہینہ ہے کہ اس مہینے کے بعد رمضان المبارک کے مہینے کا آغاز ہوتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا پڑھا کرتے تھے، امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے شعب الایمان میں یہ دعا نقل فرمائی ہے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، یا اللہ تو ہمارے رجب کے مہینے میں اور شعبان کے مہینے میں برکت عطا فرما اور اے اللہ تو ہمیں رمضان کے مہینے تک پہنچا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آنے سے پہلے ہی ان دو مہینوں میں برکت کی دعا فرماتے تھے۔ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ آپ رمضان المبارک کے علاوہ جس مہینے میں کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے تو وہ یہ شعبان کا مہینہ تھا۔ اس مہینے میں آپ کثرت سے روزے بھی رکھتے اور عبادت بھی فرماتے تھے۔ اس مہینے میں ابھی ایک رات آنے والی ہے جسے شب برات کی رات کہا جاتا ہے، وہ 15 شعبان کی رات ہوتی ہے۔ آج جمعہ 11 شعبان ہے، تو یہ آنے والا جو پیر کا دن ہوگا، جب یہ دن گزر جائے گا تو منگل کی جو شب ہوگی وہ شب برات کی شب ہوگی اور منگل کا دن 15 شعبان کا دن ہوگا۔ تو اس مہینے میں اور اسی ہفتے میں منگل کی جو شب آ رہی ہے اسے شب برات کہا جاتا ہے۔ شب فارسی کا لفظ ہے، اس کا معنی ہے رات، اور برات کا معنی ہے جہنم سے بری ہونا۔ چونکہ اس رات میں بہت سارے لوگوں کو جہنم سے بری کیا جاتا ہے، اس وجہ سے اسے شب برات کہا جاتا ہے۔ قرآن کریم کی جو آیات میں نے آپ کے سامنے پڑھی، یہ سورہ دخان کی ابتدائی آیات ہیں۔ اس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، حامیم والکتاب المبین، انا انزلناہ فی لیلت مبارکت انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم۔ قسم ہے ہمیں روشن کتاب کی، یقیناً ہم نے قرآن کو نازل کیا ایک بابرکت رات میں، جس رات میں تمام حکمت والے کاموں کو تقسیم کیا جاتا ہے۔ تو اس بابرکت رات سے کیا مراد ہے؟ جمہور مفسرین کی رائے تو یہ ہے کہ اس سے مراد لیلۃ القدر ہے۔ لیلۃ القدر جو رمضان المبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں سے کوئی ایک رات ہے، 21, 23, 25, 27 یا 29، ان میں سے جو رات ہے لیلۃ القدر وہ مراد ہے۔
इसलिए कि कुरान करीम में दूसरे मकाम पर भी ये सराहत है, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतुल क़द्र, कि हमने कुरान को लैलतुल क़द्र में उतारा है। और लैलतुल क़द्र ये रमज़ान के महीने में है और रमज़ान में अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया है। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरान, इसलिए जम्हूर की राय ये है कि सूरह दुखान की जो आयत है इससे मुराद लैलतुल क़द्र है, शबे बारात नहीं है। अलबत्ता इमाम इकरमा और बाज़ अहले इल्म की राय ये है कि इससे मुराद शबे बारात की रात है। कुरान करीम में शबे बारात का तज़किरा तो नहीं मिलता, अलबत्ता अहादीस मुबारका में इस रात का तज़किरा मिलता है। अहादीस में इस बारे में जो रिवायात है उनकी तादाद 10 तक बनती है कि जिन रिवायात में शबे बारात का जिक्र है, लेकिन इनमें से अक्सर रिवायात ऐसी हैं जो सनद के एतबार से उन पर कलाम है, लेकिन चूंकि फजाइल में ज़ईफ़ हदीस पर अमल किया जाता है शराइत के साथ, तो मुहद्दिसीन के यहाँ इन पर अमल है। इसी तरह हजरात सलफ में भी इस रात में इबादत करना और उसके अगले दिन रोज़ा रखना सलफ में भी मामूल रहा है। अहकामात की अहादीस में सख्ती इख्तियार की जाती है, लेकिन फजाइल के बारे में जो रिवायात होती हैं उनमें मुहद्दिसीन इकराम नरमी इख्तियार करते हैं। तो अगरचे इन रिवायात पर कलाम है, लेकिन तअद्दुद तुरुक की वजह से ये रिवायात हसन लिगैरिही के दर्जे को पहुँच जाती हैं, इसलिए इनसे इस्तदलाल करना और इस रात में इबादत करना या अगले दिन रोज़ा रखना बेहतर अमल है। इस बारे में जो रिवायात हैं वो किन किन किताबों में हैं? सुनन तिरमिज़ी में, सुनन इब्ने माजा में और इमाम बेहकी रहमतुल्लाह अलैह ने शुआबुल ईमान में इस बारे में अहादीस नकल की हैं। अल्लामा तबरीज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने मिश्कातुल मसाबीह में भी रिवायात जिक्र की हैं। उन रिवायात में एक रिवायत है उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा से, वो फरमाती हैं कि एक मरतबा मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बिस्तर पे न पाया, जब ये सोकर उठी तो हुजूर नहीं थे, तो ये सोचने लगी हुजूर कहाँ चले गए। तो फरमाती हैं मैं बाहर निकली हुजूर को तलाश कर रही थी, करते करते मैं जब जन्नतुल बकी कब्रिस्तान में पहुंची तो वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम ये समझती हो कि अल्लाह और अल्लाह का रसूल तुम्हारे साथ नाइंसाफी करेंगे? यानी मतलब ये था कि ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हारी बारी में किसी और के पास जाऊंगा, तुम्हारी बारी थी मैं तुम्हारे पास ही था, लेकिन चूंकि आज शबे बारात की रात थी तो हुजूर जन्नतुल बकी कब्रिस्तान में आए। इस रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ फरमाई। तो इससे मालूम होता है कि इस रात हुजूर कब्रिस्तान गए हैं, लेकिन ये 23 साल के दौर में सिर्फ एक मर्तबा का वाकया है। पूरे 23 साल दौर में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शबे बारात में सिर्फ एक मर्तबा कब्रिस्तान गए हैं, इसलिए अगर कोई जिंदगी में एक दफा इस रात में कब्रिस्तान जाता है तो कोई हर्ज की बात नहीं, लेकिन इसको लाजिम न समझा जाए और न जाने वाले पर नकीर न की जाए और इसको फर्ज और वाजिब का दर्जा न दिया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे 23 साल दौरे नबूवत में एक दफा इस रात में कब्रिस्तान गए हैं, इसलिए अगर कोई जाना चाहे तो वो जा सकता है। लेकिन बाज़ लोग कब्रिस्तान इस रात में जाकर कब्रों पे दिया जलाते हैं, चराग जलाते हैं, इससे बचना चाहिए, शरीयत में इसकी गुंजाइश नहीं। इस्लाम ने यह हुक्म दिया है कि इंसान अगर कब्रिस्तान जाए तो मकसद अपनी आखिरत को याद रखें कि ये लोग हमारी तरह इंसान थे, दुनिया से चले गए और मैंने भी एक दिन दुनिया से जाना है और अपने आमाल का मैंने हिसाबो किताब देना है, तो वहाँ जाकर इन बिदात से बचना चाहिए। इसलिए बाज लोग जो चरागा जलाते हैं, चराग जलाने से गुरेज किया जाए, गोया कि ये तो गैरों का तरीका है, इंसान कब्र के ऊपर आग जला रहा है तो इससे तो बदफाली निकलती है कि गोया कब्र के अंदर भी मुर्दे को आग में जलाया जाए, हालांकि ये मकसूद नहीं,
मुर्दे के साथ तो मकसूद अल्लाह उस पर रहमत का मामला फरमाए। तो इस रात में हुजूर एक दफा गए हैं, इसलिए अगर कोई इस रात कब्रिस्तान जाना चाहे तो जा सकता है, लेकिन उसे लाजिम न समझे। बाज लोग इस रात में जाकर कब्रों के ऊपर गुलाब के फूल डालते हैं, इससे गुरेज करना चाहिए। ये फूल डालना और उसे लाजिम समझना ये बिदअत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरे दौरे नबूवत 23 साल का है, आपने कभी भी किसी की कब्र पे गुलाब के फूल नहीं डाले, नहीं आपने उम्मत को इसका हुक्म दिया, नहीं हजरत सहाबा और सलफ में इसका रिवाज रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूरे दौर में एक मिसाल ऐसी मिलती है। सही बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो कब्रों के पास से गुजरे, आपने फरमाया इन दोनों कब्र वालों को आजाब हो रहा है, और किसी बड़े गुनाह की वजह से नहीं, यानी उमूमन तुम उसको छोटा गुनाह समझते हो, लेकिन उनकी वजह से इन दोनों को आजाब हो रहा है। आपने फरमाया इनमें एक कब्र वाला वो है, अहदुहुमा यमशी बिन नमीमा, एक वो है जो चुगलखोरी करता था, और दूसरा वो था ला यस्तंजिहु मिनल बौल, जो पेशाब की छींटों से नहीं बचता था। तो आपने फरमाया इस वजह से इन दोनों को कब्र में आजाब हो रहा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर की एक टहनी लेकर आपने उसके दो टुकड़े फरमाए और आपने उन दोनों शाखों को कब्र पे गाड़ दिया, और आपने फरमाया उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जब तक ये टहनियां तरोताजा रहेंगी तो अल्लाह कब्र वालों के आजाब में तख़फीफ फरमाएगा। तो ये पूरे दौरे नबूवत में एक वाकया है। तो देखें हुजूर ने यहाँ खजूर की टहनी गाड़ी है, फूल नहीं डाले। इसलिए बाज लोग जो ये इस्तदलाल कर लेते हैं हुजूर ने फूल डाले हैं, ये बात गलत है, हुजूर ने खजूर की टहनी गाड़ी है। फिर नंबर दो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो वही से पता चला था कि इस कब्र वालों पे आजाब हो रहा है, वही का सिलसिला तो खत्म हो चुका। मुझे और आपको नहीं पता कौन कब्र वाला आजाब में है, कौन राहत में है। तीसरी चीज, हुजूर ने टहनी उस पे गाड़ी जो मुअज्जबीन, जिन पे आजाब हो रहा था। हम फूल उस पे डालते हैं जो मुकर्रबीन होते, नेक लोग होते हैं, बुजुर्गों की कब्रों पे डाले जा रहे होते हैं। फिर अरब के यहाँ गुलाब के फूल का रिवाज नहीं था, ना ही उसकी वहां पैदावार थी। ये पैदावार तो एशिया में है, अरब के यहाँ खजूर की पैदावार, खजूर के दरख्तों की पैदावार थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां खजूर की टहनी गाड़ी है, इसलिए अगर कोई कब्र के किनारे इस वजह से लगा दे तो बहरहाल उसकी तो गुंजाइश होगी, लेकिन इस चीज की गुंजाइश नहीं। तो मैंने पहली गुजारिश यारस की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शबे बरात की इस रात में आप गए हैं कब्रिस्तान, तो अगर कोई इस रात जाना चाहे तो जा सकता। सुनन इब्ने माजे की जो रिवायत है, और इसी तरह इमाम बेहकी ने शुआबुल ईमान में जो रिवायत नकल की, उसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कूमु लैलहा वसूमु नहारहा, तुम इस रात में क्याम किया करो और उसके अगले दिन में रोजा रखा करो। इसलिए इस हफ्ते में जो मंगल की शब आएगी वो 15 शाबान की रात है, उस रात में अगर कोई इबादत करता है तो इबादत करना मुस्तहब और औला अमर है, और उसके अगले दिन रोजा रखना मंगल के दिन, ये भी बेहतर और औला अमल है कि इंसान रोजा रखे। एक तो इस वजह से कि आपने रोजा रखने का हुक्म इरशाद फरमाया, दूसरा इस वजह से कि ये अय्याम बीज हैं। अय्याम बीज हर महीने की 13, 14 और 15 तारीख, तो अय्याम बीज में रोजा रखना मुस्तहब अमल है। इस वजह से भी अगर कोई मंगल के दिन रोजा रखता है 15 को, और उससे पहले पीर 14 को, उससे पहले इतवार 13 को रोजा रखता है, तो ये अय्याम बीज में रोजा रखने का सवाब भी उसे मिलेगा। तो इस रात में इबादत करना गोया के रिवायत से साबित है, इंसान इसमें इबादत करे, लेकिन कोई मखसूस इबादत इस रात में नहीं है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी खास इबादत का हुक्म हमें नहीं दिया, इसलिए जो इंसान बा आसानी जितनी तिलावत कर सके, जितने नवाफिल पढ़ सके, सलातो तौबा पढ़ सके, इस्तगफार कर सके, वो कर सकता है। कोई खास अमल इस रात में हुजूर ने उम्मत को बयान नहीं किया। बाज लोग इस रात में 100 रकात नवाफिल पढ़ते हैं, और हर रात हर रकात में 10 मरतबा सूरे इखलास पढ़ते हैं, और वो ये कहते हैं कि जो 1000 दफा सूरे इखलास 100 रकातों में पढ़ेगा तो उसके सारे गुनाह माफ होंगे,
और इतने दर्जात बुलंद होंगे, इतनी नेकियां मिलेंगी, जन्नत में महल्लात बनेंगे, ये बात दुरुस्त नहीं है। किसी हदीस से इसका सबूत नहीं होता कि इस रात के अंदर खास तादाद में सूरह इखलास पढ़ी जाए, बल्कि इंसान जितना मुमकिन हो इस रात में नवाफिल पढ़े और अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत करे, लेकिन इबादत के अंदर एतदाल रहे। बाज़ लोग रात भर इबादत करते हैं और जब सहरी का वक्त होता है तो सो जाते हैं, न तहज्जुद पढ़ने की तौफीक मिलती है, और बाज नादान तो फजर की फर्ज नमाज भी छोड़ देते हैं। तो एक मुस्तहब काम तो किया लेकिन फर्ज इबादत को तर्क कर दिया। इसलिए बेहतर यह है कि इंसान इतनी इबादत करे जितना उसमें नशात हो, ताकि अगले दिन फजर की नमाज वो जमात से अदा कर सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूंकि यहां दो बातें बयान फरमाई, एक इस रात में इबादत का तज़किरा, अगले दिन में रोजा रखने का तज़किरा। इस रात के अंदर बाज़ सी अहकामात उतरते हैं। मिश्कात में इमाम बेहकी रहमतुल्लाह अलैह के अद्दावातुल कबीर के हवाले से एक हदीस नकल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रात के अंदर जितने लोगों को मौत दी जाती है वो लिखा जाता है, लोगों के रिज़्क तकसीम किए जाते हैं, लोगों के मामलात लिखे जाते हैं इस रात में। तो चूंकि ये रात इस एतबार से भी बड़ी अहम रात होती है कि अगले साल कितने लोगों की वफात होगी, अगले साल कौन लोग जिंदा होंगे, क्या क्या रिज़्क लिखा जाएगा, इंसान कहाँ कहाँ खाएगा, ये मामलात भी इस रात में तय होते हैं। इसलिए इस रात को इबादत में गुजारा जाए। हमारे यहाँ इस रात में पहली चीज जो रस्म व रिवाज में राइज है, बाज लोग इस रात के अंदर चरागा करते हैं। मस्जिदों में चरागा किया जाता है, इमारतों में चरागा किया जाता है, इससे गुरेज किया जाए, ये बिदत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पूरे 23 साल दौरे नबूवत में आपने कभी ये नहीं कहा कि आज शब बरात की रात है तो मस्जिदों पे चरागा करो, घरों पे चरागा करो, लाइटें और बल्ब लगाओ, आपने किसी जगह हुक्म नहीं दिया। इसलिए इससे इज्तनाब किया जाए। दीन नाम है इत्तेबा का, दीन नाम है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बतलाया उस पर अमल करने का। हम अपनी तरफ से दीन में कोई चीज ईजाद नहीं कर सकते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अहदस फी अम्रिना हाजा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्दुन, जिसने दीन में ऐसी बात ईजाद की जो दीन में नहीं थी तो वो बात मर्दूद है। इसलिए दीन में इंसान अपनी तरफ से कोई इजाफा नहीं कर सकता। दीन नाम है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे चलने का। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, अगर तुम चाहो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे, तुम्हारे गुनाहों को माफ करे, तुम मेरी इत्तेबा करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत भी करेगा, तुम्हारे गुनाह भी माफ करेगा। तो इस दिन चरागा करने का सबूत नहीं। इसी तरह बाज लोग शबे बरात की रात में हलवे तकसीम करते हैं। उमूमन घरों में हलवा बनाया जाता है और इलाके में उसे तकसीम किया जाता है, इस अमल से भी इज्तनाब किया जाए, यह अमल भी बिदत है। और लोग इसके लिए सबूत ये देते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ज़वे उहद में जब दंदाने मुबारक शहीद हुए तो आपने उस रात में हलवा तकसीम किया तो वह शबे बरात की रात थी। ये बात ठीक नहीं है। ग़ज़वे उहद पेश आया है 3 हिजरी शव्वाल के महीने में। 3 हिजरी शव्वाल के महीने में ग़ज़वे उहद हुआ है, और शव्वाल का महीना आता है रमजान के बाद, और ये महीना है शाबान का। शाबान में ग़ज़वे उहद हुआ ही नहीं है। जब हुआ ही नहीं है तो हुजूर के दंदान कैसे शहीद हुए और आपने हलवा कैसे तकसीम किया, इसलिए ये बात ठीक नहीं। बाज़ लोग कहते हैं जी इसलिए हलवा तकसीम है कि हजरत हमजा शहीद हुए हैं उस वजह से कर रहे हैं, तो ये बात भी गलत है। हजरत हमजा की शहादत भी ग़ज़वे उहद में हुई है, और उहद मैंने अर्ज किया कि 3 हिजरी शव्वाल में हुआ, रमजान के बाद के महीने में, इस महीने में नहीं हुआ। इस वजह से इस दिन हलवा तकसीम करना, इससे गुरेज किया जाए। हलवा खाना हराम नहीं है, लेकिन दीन में इजाफा करना ठीक नहीं। जो लोग ये तकसीम करते हैं वो इस नियत से करते हैं कि इसमें अजर व सवाब है, अल्लाह के यहाँ दर्जात बुलंद होंगे, तो दीन में इंसान इजाफा नहीं कर सकता। जो बात हुजूर ने बताई, अल्लाह ने बताई, हम उस पर अमल करेंगे। हम अपनी तरफ से दीन में पेवनकारी नहीं कर सकते। एक बात याद रखें, शरीयत में जो चीज मुतलक है उसे जो मुकय्यद करेगा वो बिदत है। आम को खास करना, खास को आम करना बिदत होता है। मसलन अब बेतुल्ला का तवाफ खास है,
शरीयत ने हुक्म दिया है बेतुल्ला का तवाफ करो। अब ये बेतुल्ला के साथ खाना काबा के साथ खास है। अब कोई आए इस मस्जिद का तवाफ शुरू कर दे, बोले भाई क्यों कर रहा है? कहा जी बेतुल्ला का माना अल्लाह का घर, और ये भी तो मस्जिद खुदा का घर है, तो जब उसका तवाफ है तो मैं इसका भी तवाफ करूंगा। तो ये काम बिदत होगा, इसलिए कि वो तवाफ उसके साथ खास है, बेतुल्ला के साथ, इसके अलावा किसी घर का तवाफ नहीं। तो खास को आम करना भी बिदत है। इसी तरह जो चीज आम हो उसको खास करना भी बिदत है। शरीयत ने कहा तुम ईसाले सवाब करो मुर्दों के लिए जब चाहो, तीसरे दिन हो, दसवें दिन हो, ग्यारहवें दिन हो, उनतालीसवें दिन हो। लेकिन अब अगर कोई खास करता है कि हम मुर्दों को ईसाले सवाब सिर्फ तीसरे में करेंगे, सिर्फ चालीसवें में करेंगे, पूरे एक साल के बाद करेंगे, तो ये आम को खास करना बिदत है। जब शरीयत ने उसको आम रखा है कि तुम जिस दिन चाहो करो, हर दिन अल्लाह की तरफ से है, हर दिन को मेरे रब ने पैदा किया और रब ने उसकी तख्सीस नहीं की, आपके पैगंबर ने तख्सीस नहीं की, इसलिए ईसाले सवाब हर दिन हो सकता है। इसी तरह अगर कोई अल्लाह के नाम पे बिरयानी या हलवा तकसीम करे, वो हर दिन कर सकता है, उसके लिए शब बारात का इंतजार करना और उस रात में ही तकसीम करना ये ठीक नहीं है। हमें रस्म और रिवाज पे नहीं चलना, हमें अल्लाह और अल्लाह के रसूल के तरीके पे चलना। हमने देखना है कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या तालीमात दी। इसी तरह बाज लोग इस रात में पटाखे हैं और इस रात के अंदर आतिशबाजी करते हैं, हजारों रुपए इसमें जाया हो जाते हैं, इससे भी बचा जाए, इसलिए कि इसमें ईजाए मुस्लिम है। एक तो इंसान के माल का जिया है कि हजारों रुपए इसमें जाया कर रहा है जिसका सवाब कोई नहीं, और उल्टा मुसलमान को तकलीफ देना एक गुनाह का काम है। कितने बच्चे घरों में सोए होते हैं, बच्चों को तकलीफ होती है, बूढ़ों को होती है, बीमारों को तकलीफ होती है, शरीयत मुसलमान को तकलीफ देने की इजाजत नहीं देती। फुकाए कराम ने मसला लिखा है, हजरे अस्वद का बोसा देना मसनून अमल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोसा दिया और ये वो पत्थर है जो जन्नत से आया है और जिसको छूने से गुनाह माफ होते हैं, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से बेतुल्ला में नसब किया। लेकिन अगर इस पत्थर को छूने के लिए, बोसा लेने के लिए अगर इंसान आगे बढ़ता है, दूसरों को धिक्के देता है, कोहनियां मारता है और अपना रास्ता आगे बनाता है, तो बजाय सवाब के उल्टा गुनाहगार होगा। इसलिए गुनाहगार होगा, ये मुसलमान को तकलीफ दे रहा है। तो इस्लाम ईजाए मुस्लिम की इजाजत नहीं देता। अब जो इस रात के अंदर आतिशबाजी करते हैं वो दूसरों को तकलीफ दे रहे हैं, ईजाए मुस्लिम है, इसकी इजाजत नहीं। फुकाहा ने मसला लिखा है, अगर एक आदमी के जिस्म से बदबू आ रही है, ताफुन उठ रहा है, जिस्म पे दाने हैं, पीप बह रही है, खून बह रहा है, जिससे दूसरे लोगों को के लिए खड़ा होना मुश्किल है, ऐसे आदमी को चाहिए अपनी नमाज घर पे पढ़े, मस्जिद में ना आए, ताकि लोगों की वो अजियत देने का सबब ना बने। तो इससे मालूम होता है ईजाए मुस्लिम जायज नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, जब तुम मस्जिद आओ तुम कच्चा प्याज खा के ना आओ। आप फरमा रहे हैं तुम कच्चा लहसुन खा के ना आओ, इसलिए कि तुम्हारे मुंह से बदबू आएगी और जो फरिश्ते हैं उनको तकलीफ पहुंचेगी। तो आपने, प्याज एक हलाल चीज है, लहसुन एक हलाल चीज है, लेकिन फरिश्तों को, साथ वाले मुसलमानों को तकलीफ का जरिया बने तो हलाल चीज खाना भी ठीक नहीं। और ये आतिशबाजी करना ये तो है ही हराम, पैसे का जिया है, माल का जिया है। इसमें माजी के कितने वाकयात मौजूद हैं, कितने लोगों के घर जल गए, कितने को जिस्म जल गए, कितनों के कपड़े जल गए। इसलिए इससे भी इंसान अपने आप को बचाए करे। बाज़ लोग इस रात में सलातु तस्बीह की नमाज जमात से पढ़ते हैं, तो याद रखें जमात के साथ नफल नमाज नहीं होती, नफल नमाज इनफिरादी पढ़ी जाती है, अकेले इंसान पढ़ेगा, जमात के साथ नहीं है। जमात के साथ वो नमाजें जिनका शरीयत में सबूत है, जैसे फर्ज नमाजें हैं, तरावी की नमाज है, सलातुल कुसूफ की नमाज है, जनाजे की नमाज है, ईदेन की नमाज है, ये वो नमाजें हैं जिनका सबूत शरीयत में जमात से है। इसके अलावा जो नमाजें हैं जैसे तहियतुल मस्जिद है, तहियतुल वुजू है, सलातुल हाजा है, सलातुल तस्बीह है, ये सब वो नमाजें जो इंसान अकेले अदा करेगा, ये इनफिरादी हैं, इसमें जमात नहीं। तो अगर अल्लाह ताला किसी को तौफीक दे तो इस रात में सलातुल तस्बीह की नमाज भी पढ़े। इस नमाज की बहुत ज्यादा फजीलत हदीस में आई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हजरत अब्बास से फरमाया था, चचा जान ये नमाज तुम रोजाना पढ़ो, रोजाना ना हो तो हफ्ते में, हफ्ते में ना हो तो महीने में,
महीने में ना हो तो साल में ना हो तो जिंदगी में एक दफा जरूर पढ़ो। उस नमाज में 300 दफा कलिमात पढ़े जाते हैं, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर, हर रकात में 75 दफा। इसके पढ़ने का मुख्तसर तरीका यह है कि जब इंसान सना पढ़ ले तो सना पढ़ने के 15 दफा पढ़े, और फिर जब सूरत पढ़े और उसके बाद सूरत मिला ले फिर 10 दफा पढ़े, तो ये 25 दफा होंगे। फिर रुकू में 10 दफा, फिर रुकू से उठकर 10 दफा, फिर पहले सजदे में 10 दफा, फिर पहले सजदे से बैठकर उसमें 10 दफा, फिर दूसरे सजदे में 10 दफा, तो ये एक रकात में 75 दफा होंगे। तो 4 रकातों में ये 300 दफा है, और इससे इंसान के अगले पिछले छोटे बड़े सगीरा कबीरा हदीस में आता है सारे गुना माफ हो जाते हैं। तो अगर कोई पढ़ना चाहे इस रात में ये इबादत करें, लेकिन इनफिरादी करें, जमात के साथ ना पढ़े। इस रात में अल्लाह ताला कितने लोगों की बख्शिश फरमाते हैं, सुनन तिर्मिजी की रिवायत है, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला इतने लोगों को इस रात जहन्नुम से बरी करते हैं जितना कबीले बनु कल्ब की बकरियों के जिस्म पे बाल है। अरब में जिस कबीले के पास सबसे ज्यादा बकरियां थी वो बनु कल्ब का कबीला था, इनके यहां बकरियां सबसे ज्यादा थी। और अब हर बकरी के सिर्फ एक बकरी इंसान ले ले और उसके जिस्म के बाल गिनना शुरू कर दे तो कितने बाल होंगे। और जब कबीले के सबसे बड़ा कबीला जिसके यहां बकरियां हो, फिर बकरियों की तादाद नहीं बालों की तादाद ये गिनना किस कदर मुश्किल है। तो आपने फरमाया जितना कबीले बनु कल्ब की बकरियों के जिस्म पे बाल हैं इतना अल्लाह ताला इस रात में लोगों को जहन्नम से बरी करता है। और ये रिवायत शुआबुल ईमान बेहकी में भी है। तो इसलिए ये रात जहन्नम से बरी होने की रात है। जितना मुमकिन हो सकता है इंसान उस रात में इबादत कर दे, मुमकिन हो तो अगले दिन रोजा रख ले, तिलावत में अपना वक्त गुजार दे। बाज़ लोग इस रात में मस्जिदों में जमा तो होते हैं लेकिन इबादत कम होती है, गपशप ज्यादा होती है। बाज़ जमा होते हैं, सेल्फियां बनाते हैं, दाएं बाएं घूमते हैं, वक्त जाया करते हैं, और सुबह जब सहरी का वक्त होता है तो सो जाते हैं। नफल इबादत में असल ये कि वो घर में अदा की जाए, नवाफिल को असल घर में इंसान पढ़े। फर्ज नमाज के लिए जमात का हुक्म है, तो इस रात में जितनी इबादत करनी है घर में की जाए। हदीस में भी आता है अपने घरों को कब्रिस्तान न बनाओ, यानी घरों के अंदर इबादत का हिस्सा रखा जाए, घर में इंसान करे ताकि बीवी बच्चे भी देखकर वो भी इबादत को अपनाना शुरू करें। बड़े अफसोस की बात है, हमारे घर में हर किस्म का रूम होगा, ड्राइंग रूम अलग होगा, खाने के लिए रूम अलग होगा, टेलीविजन के लिए रूम अलग होगा, मेहमानों के लिए अलग कमरा होगा, इबादत के लिए कोई कमरा हमारे घरों में नहीं होता। 240 गज का मकान होगा, 480 गज का होगा, हर हर चीज के लिए कमरा बनाया, टेलीविजन देखने की जगह ये, खाने की जगह ये, लेकिन इस मुसलमान ने अपने घर में खुदा की इबादत के लिए कमरा कोई नहीं बनाया। देहातों में आप चले जाओ, छोटी सी जगह होती है लेकिन हर घर में इबादत की जगह सबसे पहले बनाई जाती है कि ये हमारी मस्जिद की जगह है, ये इबादत की जगह है। अब मैं सफर पे गया, मुख्तलिफ इलाकों में गया, चार सद्दा में, शबकदर, मर्दान, बुनेर, तो बात साथ ही खाने के लिए इसरार करते, तो जब जाना होता पता चलता जी ये जो जगह ये हमारी इबादत की जगह है। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें उन्होंने सफ़ें बिछाई होती, कुरान पढ़े हुए होते, तस्बीहात रखी हुई होती, बच्चे भी वहाँ इबादत करते, औरतें भी इबादत करती। तो जब घरों में ऐसी जगह होगी तो इबादत का शौक भी पैदा होगा, और जब टेलीविजन 22 इंच का लगा होगा कमरे में तो फिर बच्चे वही देखेंगे। तो बहरहाल इस रात में बेहतर ये कि जितना मुमकिन हो इंसान इबादत करे। अब इस रात में सबकी मगफिरत है, लेकिन बाज़ लोग ऐसे हैं जिनकी मगफिरत नहीं। हदीस में चंद लोगों का तज़किरा आया। अब वो कौन लोग हैं कि जिनकी इस बख्शिश वाली रात में भी मगफिरत नहीं होगी? उनमें सबसे पहला इंसान वो होगा जो कातिलो नफ्स है, किसी इंसान को नाहक कत्ल करने वाले। तो जो किसी इंसान को नाहक कत्ल करेगा इस रात में उसकी मगफिरत नहीं होगी। नाहक कत्ल करना बहुत बड़ा गुनाह है। कुरान करीम में उमय अक्तुल मोमिन मुतअम्मिदन फजज़ाउहु जहन्नम खालिदन फीहा ग़ज़िबल्लाहु अलैहि वलअनहु वअअद्द लहु अज़ाबन अज़ीमा। जो किसी को नाहक कत्ल करे मुसलमान को, उस पर अल्लाह का गजब है, अल्लाह की लानत है, वो जहन्नम में रहेगा और हमेशा के लिए रहेगा। तो पहला इंसान है कातिल। दूसरा आदमी जिसकी बख्शिश नहीं होती वो है मुशाहिन। मुशाहिन कहते हैं अपने दिल में किसी मुसलमान के लिए कीना और नफरत रखना।
तो अगर कोई आदमी अपने दिल में किसी मुसलमान के लिए बुग़्ज़ रखता है, नफरत रखता है, तो इस रात में उसके लिए मग़फ़िरत नहीं। इसलिए इंसान कोशिश करे।